Good morning students, let's start today's class. Today we are going to do the exercise 2.7 which is on the page number 35. All of you please take out your copies so you can do it with sir and you can understand properly. Let's do the question number 1 first. A part. A part is 35,180 minus 24,861. Okay, if any of the number or the digit you do not understand which is written on the board, kindly tell me. So, the question number A is 35,180 minus 24,861. This is your subtraction and you have to check your answer. So, here we will do subtraction and then we will check our answer. Is that okay? पहले हम subtraction करेंगे, फिर उसके बाद में हम answer को check करेंगे. Similarly in the B part we have 4,62,713 इधर minus 73,745. First of all we will subtract, then we will check. Now how we will subtract? You all know we will subtract a smaller number from the larger number. It means we have to subtract from the number which is larger, that is in the question number A, it is 35,180. 35,180 is a minuend, subtrahend or difference. 35,180 is minuend, subtrahend or difference. Or you can write M, D or S. है ना? आप small form में M, D or S लिख सकते हो for them. Very good Jayant. Jayant का answer बिल्कुल ठीक है. Arohi, where is your answer? Very good beta. Where is Siddhi's answer? Where is Vidhi's answer? बेटा सभी लोग चैट में आंसर करो क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन आते हैं. वन मार्क के क्वेश्चन में क्या क्वेश्चन आएगा? यही तो आएगा कि इनमें से माइन्यूएंट कौन सा है, सबट्रहेंड कौन है, डिफरेंस किसका है, है ना, डिफरेंस कौन सा है. यही तीन चार क्वेश्चन, तीन तरह के क्वेश्चन तो यही बन गए, है ना. तो इस तरह के क्वेश्चन आते हैं तो प्लीज आंसर. वेरी गुड नक्षत्र बेटा, वेरी गुड. सो हम लोग सबसे पहले यही पता लगाएंगे कि माइन्यूएंट है, जिसको हम बिगर नंबर बोलते हैं, जिसको सबसे पहले लिखते हैं वो हमारा माइन्यूएंड होता है. वेरी गुड, वेरी गुड रिभाव बेटा. माइन्यूएंड पूछा है सर ने. माइन्यूएंड पे ज़्यादा ध्यान दो, सबट्रहेंड पे ज़्यादा ध्यान दो, डिफरेंस पे ज़्यादा ध्यान दो. तीन तरह के क्वेश्चन हो जाएंगे, तीन नंबर आपके, तीन में से एक क्वेश्चन पक्का आता है बेटा कि माइन्यूएंड क्या है, सबट्रहेंड क्या है, डिफरेंस क्या है. और मैंने ये वाली लाइन क्यों लीव की है? व्हाई आई हैव लीव लेफ्ट दिस लाइन, ये लाइन क्यों लेफ्ट की है मैंने, जल्दी से बताओ मुझे. वेरी गुड, वेरी गुड रिभाव बेटा, आपका आंसर बिल्कुल ठीक है. फॉर बोरो, वेरी गुड, फॉर बोरो आई लेफ्ट दिस लाइन. नाउ टेल मी व्हाट इज सबट्रहेंड. 24,861 इज सबट्रहेंड और बोरो और डिफरेंस. वेरी गुड, 24,861 इज सबट्रहेंड. बेटा सबको लिखना है ये बुक में, प्लीज राइट डाउन इन कॉपी. ये आपको सर के साथ ही सॉल्व करना है, नहीं तो आपको समझ में भी नहीं आएगा कि यहाँ पे चेक कैसे किया है और फिर हम इस वाले क्वेश्चन को कैसे सॉल्व कर रहे हैं. लिख, मैंने इतनी देर अब तक बोला है, उतनी देर में तो आप क्वेश्चन नंबर 1 के ए पार्ट को कॉपी में लिख सकते थे, है ना, आराम से लिख सकते थे. कितने नंबर लिखने थे? 1, 2, 3 नंबर लिखने थे और लाइन्स बनानी थी. तो जल्दी से आप लोग कॉपी में ड्रॉ कर सकते हो और राइट कर सकते हो, ये आपको सर के साथ में ही करना है. वेरी गुड जयंत. नाउ लेट्स सबट्रैक्ट बिकॉज इट इज सेइंग 35,180 minus 24,000. Here we have minus, that means we have to subtract. So let's subtract 10 minus 1. Can we subtract 1 from 0? We can't subtract 1 from 0. Vidhi beta, what happened? Is there any problem? No. Okay. So we can't subtract 1 from 0. So we, oh sorry, 1 ko kyun utha diya maine? We can't subtract 1 from 0, then we will take a borrow from 8. What we will say to 8? Say 8 se kya bolenge hum? 8 bhaiya, borrow de do. Taki wo aapko borrow de de. Pyar se bolo. Agar hum kisi se kuch cheez maangne ja rahe hain, to pyar se bolenge ya dadagiri se? Arre bhai, hume ek borrow de do. Aise to nahi bolenge, hum pyar se bolenge. Arre bhaiya, hume ek borrow de do. Hum pe aa jayega to hum wapas kar denge, hai na? So we will say that it will become 7 and this will become 10. Then 10 minus 1 will be 9. 10 minus 1 will be 9. Beta, one by one hum log chalenge right hand side se. This one is a ones. This one is the tens.
एक एक करके करेंगे, ठीक है। देन कैन बी सब्ट्रैक्ट 6 फ्रॉम 7, हाँ जी 6 को हम 7 से सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, यस द आंसर इज 1, द आंसर इज 1, सबका आंसर आ गया। जल्दी से बताओ, सिद्धि बेटा पूरा मत बताओ, मैं टेंस में हूं तो टेंस का ही आंसर बताओ ताकि मुझे पता लगे कि आप सर के साथ में कर रहे हो। वेरी गुड, सक्षम। नाउ सब्ट्रैक्ट 8 फ्रॉम 1, अरे सर नहीं कर सकते, 8 को हम 1 में से सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते, तो कहां जाएंगे, फिर से जाएंगे 5 के पास और क्या बोलेंगे उसको, लाओ भैया हमारा बोरो दे दो, देन इट विल बिकम 4 एंड दिस 1 विल बिकम 11। देखो 1 को कोई 10 नहीं करेगा, कुछ बच्चे यहाँ पे गलती कर देते हैं, 1 को बस 0 लगा देते हैं तो वो 10 बन जाता है, क्योंकि उधर से आकर आप 10 लेकर आते हो, आपको 0 को 10 करना है, 1 को 11 करना है, राइट। देन इट विल बी दैट 8 कैन बी सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम 11 एंड आंसर विल बी 3। बोर्ड क्लियर है, आराम से समझ में आ रहा है, बहुत आराम से करना है, कोई जल्दबाजी नहीं है, ठीक है, लेकिन समझना है। सब्ट्रैक्शन कर रहे हैं अभी सर, सब्ट्रैक्शन तो सबको आता है ना, सब्ट्रैक्शन तो लगभग सबको आता है। नाउ वेरी गुड, वेरी गुड नक्षत्र, दैट 4-4 इज 0, बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, दिस इज द प्रॉपर्टी वेयर यू कैन सब्ट्रैक्ट अ नंबर फ्रॉम इटसेल्फ, जब हम नंबर को खुद में से ही सब्ट्रैक्ट करते हैं, है ना, नंबर इज सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम इटसेल्फ, द आंसर इज 0 ऑलवेज। ये क्वेश्चन है, मैंने आपको क्वेश्चन बोला है और आंसर बोला है, इफ अ नंबर इज सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम इटसेल्फ व्हाट विल बी द आंसर, 0, है ना, द आंसर विल बी 0, फॉरएवर 0। ये एक प्रॉपर्टी होती है, देयर आर 4 प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टी ऑफ 1, प्रॉपर्टी ऑफ 0, प्रॉपर्टी ऑफ ऑर्डर एंड ग्रुपिंग प्रॉपर्टी। ग्रुपिंग प्रॉपर्टी यहाँ पे नहीं चलती है, ऑर्डर प्रॉपर्टी यहाँ नहीं होती है, प्रॉपर्टी ऑफ 1 होता है, प्रॉपर्टी ऑफ 0 होता है यहाँ पे, वो हम लोग डिस्कस करेंगे रिवीजन के टाइम पे, ठीक है। नाउ 4-4 इज 0, 3-2 इज 1, सो आवर आंसर इज हियर 10319, दैट इज 10,319। नाउ वी हैव टू चेक दैट वेदर आवर आंसर इज राइट और रॉन्ग, अब हमें चेक करना है कि हमारा आंसर राइट है या रॉन्ग है। हाँ जी, सभी लोग बताएंगे कि कैसे चेक करेंगे, इस वाले नंबर को हम उठाकर सबसे ऊपर लिख देंगे, ठीक है, सबसे ऊपर लिख देंगे 319, और ये जो रेड वाला नंबर है सब्ट्रहेंड है, यहाँ पे सब्ट्रैक्शन में है, इसी नंबर को उठाकर यहाँ लिख देंगे और ये प्लस में होगा, ठीक है, इस नंबर को यहाँ से ये माइनस में है उठाकर यहाँ पे क्या कर देंगे, प्लस में कर देंगे। दिस इज अ सब्ट्रैक्शन फैक्ट, सब्ट्रैक्शन फैक्ट अगर आपको आते हैं तो आप उस मेथड से भी कर सकते हो, लेकिन ये बोर्ड वाला जो मेथड है, ये बुकिस मेथड है, इस मेथड से भी आप लोग कर सकते हो। सब्ट्रैक्शन के चेक को हम एडिशन से चेक करते हैं, सब्ट्रैक्शन को कैसे चेक करते हैं, एडिशन से, सब्ट्रैक्शन को किससे चेक करते हैं, एडिशन से। दिस इज ऑल्सो अ वन क्वेश्चन फॉर एमसीक्यू, हाउ वी चेक द सब्ट्रैक्शन, वी चेक द सब्ट्रैक्शन बाय द एडिशन, कैसे चेक करते हैं हम, एडिशन से चेक करते हैं, ये क्वेश्चन है। देखो मैं धीमे धीमे आपको कुछ कुछ क्वेश्चन बीच बीच में बताते जा रहा हूं, आप लिख लिया करो इस चीज को, ओके okay? तो हाउ वी चेक द सब्ट्रैक्शन, वी चेक द सब्ट्रैक्शन बाय यूजिंग एडिशन, और एडिशन को हम लोग सब्ट्रहेंड को उठाकर यहाँ पे एडिशन कर देते हैं। रेड वाला नंबर दिख रहा है, इसी नंबर को मैंने सेम यहाँ पे लिख दिया है, यहाँ पे माइनस है, यहाँ मैंने प्लस कर दिया, एरो भी बनाया कि यही नंबर मैंने यहाँ लिखा है, ठीक है, समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है कौन सा नंबर यहाँ आया इधर उठ के, बिल्कुल सेम, और मैंने ये 10,319 को सबसे ऊपर लिख दिया है, हमेशा देखो मैंने सबसे ऊपर लेकर गया हूँ, दूसरे वाले क्वेश्चन में भी सबसे ऊपर लेकर जाएंगे, वो भी समझाऊंगा क्यों लेकर जाएंगे, ताकि आपको एक पैटर्न याद रहे कि हमें नंबर सबसे ऊपर लिखना है, कहीं और नहीं लिखना है, इज दैट ओके, हमें बस याद रहना चाहिए कि नंबर लिखना कहाँ पर है। ये तो आ गया आंसर, डिफरेंस आ गया, दिस इज द डिफरेंस, डिफरेंस तो आ गया, अब इसको चेक करना है, इसे लिखेंगे कहाँ, इसको सबसे ऊपर लिखेंगे, कभी भी कहीं और नहीं लिखना है, ठीक है, पैटर्न सेम रखेंगे ताकि ज़्यादा क्वेश्चन हम सेम पैटर्न से कर सकें। इधर ने सब्ट्रहेंड को प्लस कर दिया, नाउ चेक योर, सॉरी फाइंड द एडिशन, 9+1 0, 1 विल बी, व्हाई आई लेफ्ट दिस लाइन, फॉर दिस लाइन इज फॉर, मैंने ये वाली लाइन क्यों लेफ्ट की है, जल्दी बताओ मुझे सर, ये लाइन आपने बस ये नंबर लिखने के लिए लिखी है, ऐसा है क्या, फॉर कैरी जयंत बेटा, फॉर कैरी पार्विका बेटा, फॉर कैरी किसके लिए किया है ये लाइन, बेटा देखो सब्ट्रैक्शन में बोरो होता है, एडिशन में कैरी होता है, क्या होता है, कैरी होता है, क्या होता है, कैरी, क्वेश्चन है ये भी, द कैरी वी टेक इन सब्ट्रैक्शन और एडिशन, वी टेक कैरी इन एडिशन, द बोरो वी टेक सब्ट्रैक्शन इन एडिशन, वी टेक बोरो
इन सब्ट्रैक्शन. दीज आर टू टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस. अब दो क्वेश्चन यहीं से बन गए. दीज आर द एमसीक्यूज. एमसीक्यूज जो भी मैं बोल रहा हूं उस पर एक लाइन में बन जाएगा. आपको बस सर की बात ध्यान से सुननी है. आज मैंने कई सारे क्वेश्चंस बता दिए आपको एमसीक्यू के कि कैसे फॉर्म होते हैं. ध्यान रखो इन क्वेश्चंस को. ओके नाउ 9 + 1 = 0 देन सॉरी 10 0 विल बी हियर 1 विल बी कैरी. जयंत बेटा ध्यान रखना, बोरो नहीं लिखना है. दिस इज अ कैरी. एडिशन में क्या होता है? कैरी होता है. पार्विका बेटा कैरी होता है. 6 + 1 + 1 इट विल बी 6, 7 and 8. अच्छा एडिशन इज इजी और सब्ट्रैक्शन इज इजी. ओके आई गॉट इट. इट इज गलती से जल्दी बताओ. एडिशन इज इजी और सब्ट्रैक्शन इज इजी. आई थॉट एडिशन इज इजी राइट. हाँ जी एडिशन इज इजी. वेरी गुड. नाउ 3 + 8 = 8, 9, 10, 11 दिस विल बी 1 and 1 विल बी कैरी. 4 + 0 = 4 + 1, 5 2 + 1, 3 35,180. देखो क्या हमारा यही आंसर आ गया जो पहला नंबर है जिसमें से माइन्यूएंड आना चाहिए. दिस मस्ट बी अ माइन्यूएंड. दिस मस्ट बी अ इक्वल्स टू माइन्यूएंड. ये क्या आना चाहिए? माइन्यूएंड आना चाहिए. दिस मस्ट बी अ माइन्यूएंड. दिस आंसर दिस एडिशंस आंसर चेक आंसर मस्ट बी अ माइन्यूएंड. ओके दिस इज हाउ. अगर ये माइन्यूएंड आता है तो ये आंसर ये जो हमने सब्ट्रैक्शन किया है ये ठीक है. अगर ये माइन्यूएंड आया है तो, अगर नहीं आया है तो ये ठीक नहीं है. ओके हम लोग हमेशा ऐसे चेक करते हैं और इसको इजी मेथड है चेक करने का. देखो कभी भी आप सब्ट्रैक्शन को चेक करो. 9 + 1 = 10 6 + 1 = 7 8 + 3 = 11 4 + 0 = 4 2 + 1 = 3 बिल्कुल सही किया है हमने. यहाँ भी तो एडिशन किया है वही. ये जो मैंने अभी ओरली आपको मेंटली करके दिखाया है उसको मैंने यहाँ पे रिप्रेजेंट किया है. दिस इज द मेथड ऑफ चेक. टीचर्स लोग सब्ट्रैक्शन को कैसे चेक करते हैं? टीचर्स लोग सब्ट्रैक्शन को ऐसे ही चेक करते हैं कि आपने सब्ट्रैक्शन किया इतना पार्ट, फिर उसको चेक कैसे करेंगे? 9 + 1 = 10 6 + 1 = 7 8 + 3 = 11 4 + 0 = 4 2 + 1 = 3 बिल्कुल सही सब्ट्रैक्शन है. ठीक है ना, समझ में आया? सब्ट्रहेंड और डिफरेंस को ऐड करके हम माइन्यूएंड लेकर आ जाते हैं. ये एक सब्ट्रैक्शन फैक्ट है. सब्ट्रैक्शन फैक्ट और एडिशन फैक्ट दोनों ही आपको आने चाहिए. क्वेश्चन आ सकता है दोनों में से. 4 formulas आर देयर इन द एडिशन फैक्ट एंड द सब्ट्रैक्शन फैक्ट. वो मैं लिखवा दूंगा. मंडे से हम लोग रिविजन शुरू करेंगे और मैं बहुत सारे क्वेश्चन कराने वाला हूँ आपको. लेकिन उसके लिए आपको भी चैट में एक्टिव रहना पड़ेगा कि हम लोग किस तरह के क्वेश्चंस कर रहे हैं. कुछ क्वेश्चंस मैं ओरली बताऊंगा, जैसे आज मैंने ओरली बताए हैं आपको कि मैंने काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपको अप्रॉक्स 10 questions अब तक इजीली आपको ओरली समझा दिए होंगे कि इस तरह से क्वेश्चन फॉर्म होते हैं. लैंग्वेज चेंज हो जाती है. ओके नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज बी पार्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन इज बी पार्ट. लेट्स डू द बी पार्ट. हियर वी हैव रिटन द क्वेश्चन 4,62,713 एंड 745. I have written here. Now let's subtract them. This is our minuend. This is our subtrahend. This is our difference. We leave this line for borrow. Now can we subtract 5 from 3? We can't subtract 5 from 3. We will take a borrow from here. This will become 0 and 3 will become 13. 13 - 5, 8. Now can we subtract 4 from 0? We can't subtract that. Then we will take borrow. This will become 6. This will become 10. 10 - 4, 6 will be here. Now we will take a borrow again from 2. This will become 1. This will become 16. 16 - 7. What will be the answer? 16 - 7. Hanji, Jayant is saying 8. 8 + 8 = 16, beta. 16 is not the answer. 8 is not the answer. 9. 9 + 7 = 16. 8 + 8 = 16. हाँ जी आंसर क्या आया है? नक्षत्र सिंह 9. 8 नहीं आएगा बेटा, 9 आएगा. काउंट करके देखो. ओके नाउ अगेन हियर वी हैव टेक द बोरो अगेन फ्रॉम 6. इट विल बिकम 5. दिस विल बिकम 11. 11 - 3 = 8. वेरी गुड. नाउ can we subtract 7 from 5? We can't subtract. Then we will take a borrow from 4. This will become 3. This will become 15. 15 - 7 =
अगेन 15 माइनस 7, डू इट फास्ट, 15 माइनस 7, बेटा टाइम वेस्ट मत करो, जल्दी से चैट में लिखा करो बहुत तेज, 8, ओके, नाउ हियर वी हैव 3 एंड हियर वी हैव 0, सो 3 माइनस 0 विल बी 3, दिस विल बी आवर डिफरेंस, वी विल राइट डिफरेंस हियर, ओके, वी विल राइट डिफरेंस हियर, अब हम डिफरेंस को यहां ऊपर लिख देंगे, दिस इज 3,88,968, लेट्स एडिशन, देखो ये जो सब ट्रेंड है उसी को मैंने यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे ये माइनस का था, यहाँ पे ये प्लस का हो गया है, एंड दिस इज हाउ वी एड द, वी चेक द सब्ट्रैक्शन बाई यूजिंग एडिशन, नाउ एड देम 8.